होइजिबो रूस यूक्रेन युद्ध। सांबादिकों प्रश्न रे घाइला होई गले पुतिन। सबु प्रश्न रे उत्तर केवल थिला धन्यवाद। अलास्कार आंकोरेज रे विश्वर दुई महाशक्तिंको बैठक शेष होइछि। अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रम्प एवं रूस राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन मध्य रे होइथिबा बैठक रे यूक्रेन युद्ध, पारस्परिक संपर्क एवं सहयोग आदि प्रसंग उपरे आलोचना होइथिला। बैठक रे आलोचना सकारात्मक थिबा बोली कुहागले भी एथिरे युद्ध विरति पाई सहमति होई पारि नाही। बैठक परे दुई नेता सांबादिक सम्मेलन रे संबोधन करथिले, मात्र सांबादिक मानकर कोनोसी प्रश्नर उत्तर देई नथिले। अलास्कारे रूस राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन डोनाल्ड ट्रम्प भेट उपरे सारा विश्वर नजर थिला। सम्मेलन आरंभ हेबा क्षणी गणमाध्यम प्रतिनिधिंको अप्रत्याशित प्रश्नर सम्मुखीन होइथिले पुतिन। यूक्रेन विवाद उपरे अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रम्प सह आलोचना पई पहुंचिबा समय सांबादिक माने पुतिन को घन घन प्रश्न पचारिथिले। विदेशी सांबादिक माने 3 वर्ष धरि चलिथिबा युद्ध रे साधारण नागरिकंक मृत्यु ठारू आरंभ करी युद्ध विरतिर संभावना पर्यंत विभिन्न प्रसंग उपरे प्रश्न पचारिथिले। आपण साधारण नागरिकंकु केबे हत्या करिबा बंद करिवे बोली सांबादिक माने प्रश्न करिथिले। उत्तर रे पुतिन न सुनिबा परी इंगित करिथिले, कहिथिले मु सुनि पारिली नाही। द्वितीय प्रश्न थिला ट्रम्प आपणको कथा को काहेकि विश्वास करिवे, से युद्ध विरति रे राजी हेबे कि नाही। समान ढंग रे ए प्रश्नर कोनोसी उत्तर रखि नथिले पुतिन। रूस नेतांको द्वारा जोग देइथिबा कार्यक्रम विरल। एपरि खोला मंच रे कथाबार्तार आदान प्रदान और जेउठारे राज्य अनुमोदित सांबादिकंक पई सीमित थाए। एककालीन पचरा जाइथिबा प्रश्नर झड़रे पुतिन विचलित होई नथिले। ट्रम्प केवल चाहि रहिथिले। ट्रम्प प्रेस बाहर को आसीबा पूर्वरु केवल आपनकु बहुत बहुत धन्यवाद कहिथिले। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।